Assalamualaikum. वेलकम बैक टू अनदर वीडियो, वेलकम बैक टू अनदर एक्साइटिंग रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई। इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी तो हमने सोचा आज हम इसे बना लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए चिकन। ये 1 किलो चिकन लिया है और विद बोन लिया है। इसमें बोनलेस बिल्कुल नहीं है, ये टोटल बोन्स के साथ है। उसके बाद हमें चाहिए 2 फूल लहसुन के, ये 2.5 से 3 इंच के टुकड़ा है हमारे पास अदरक का। उसके बाद ये है हमारे पास कसूरी मेथी 1 टेबलस्पून, और 1 टेबलस्पून हमारे पास है पिसा गरम मसाला। ये धनिया है 1/4 कप। उसके बाद हमारे पास है कटा हुआ अदरक, कटा हुआ लेमन और कटी हुई 1 हरी मिर्च, ये गार्निशिंग के लिए। उसके बाद 1 कप हमारे पास दही है। 5 से 6 टमाटर लेंगे हम, लेकिन टमाटरों का साइज बड़ा है, बड़े साइज के 6 टमाटर लिए हैं हमने। उसके बाद स्पाइसेस में हमारे पास है 2 से 2.5 टेबलस्पून नमक, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून रेड चिली क्रस्ट, जो कुटी हुई लाल मिर्च होती है वो। उसके बाद किसी भी ब्रांड का कढ़ाई गोश्त मसाला आप ले लें, मैंने नेशनल का लिया 2 टेबलस्पून। उसके बाद हमारे पास है जीरा 1 टेबलस्पून, इलायची सब्ज इलायची 3, दालचीनी के 2 टुकड़े, 6 से 7 हरी मिर्चें, उसकी डंडी उतार ली है, बाकी साबुत है, और 1 लीमू। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम 1.5 से 2 कप ऑयल लेंगे और उसमें डीप फ्राई करेंगे अपने चिकन को तेज आंच पे, मीडियम टू हाई आंच पे, गोल्डन होने तक। जब वो गोल्डन हो जाएगा तब हम चिकन को निकाल लेंगे और फिर बाकी प्रोसेस करेंगे। लेकिन चिकन जब हम फ्राई करेंगे तब चिकन फ्राई करते हुए हम सिर्फ नमक डालेंगे। मैं कढ़ाई में चिकन डाल के फिर आपको बताती हूँ। ये 2 कप के बराबर ऑयल है, इसे हमने गर्म कर लिया। अब हम इसमें अपना सारा चिकन डाल देंगे। और हम इसे गोल्डन होने तक, जब तक इस पर सही गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता चिकन पे, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। लेकिन याद रखिएगा चिकन को हमने तेज आंच पे फ्राई करना है, हल्की आंच पे फ्राई नहीं करना। ये साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे नमक भी। ये हमने इसमें साथ ही नमक डाल दी। ये देखें, हमने 5 साइज के बड़े साइज के टमाटर लिए थे, हमने उन्हें काट लिया। और ये जो हमारे लहसुन के जवे हैं और अदरक है, अब हम इन तीनों चीज़ों को इकट्ठा ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लेंगे। ये देखें, ये चिकन इस तरह से हम फ्राई करते हुए गोल्डन कर लेंगे। जब तक हमने उतना फ्राई करना है कि चिकन अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखें, ये हमने टमाटर, अदरक और लहसुन को ब्लेंड कर लिया है 1 से 2 घूंट पानी डाल के। अब ये जो हमारे पास दही है, दही में हम अपनी तमाम स्पाइसेस मिक्स कर देंगे, जिसमें था हमारे पास जीरा, कुटी लाल मिर्च, कढ़ाई गोश्त मसाला, हल्दी और पिसी लाल मिर्च। इन चीज़ों को हम इसमें मिक्स कर देंगे। एक चीज़ मैं आपको पहले बताना भूल गई, ये हमने 1/4 टीस्पून काला नमक भी लिया, ये भी हम इसी दही में मिक्स कर देंगे। ये देखें, ये चिकन हमारा इस तरह फ्राई होके गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। अब हम इसमें से चिकन को निकाल लेंगे और ऑयल कम कर देंगे। ऑयल अराउंड समझ लें 1/4 कप के बराबर ऑयल हम इसमें रहने देंगे। बाकी एक्सेसिव ऑयल हम सारा निकाल लेंगे और चिकन को भी निकाल के सेपरेट कर लेंगे। ये देखें, ये अब मैंने दही में सारे मसाले आपको बताए थे वो डाल के अच्छी तरह से हम दही को मिक्स कर लेंगे। ये देखें, ये अब हमने सिर्फ इतना सा ऑयल लिया है, ये अराउंड 1/4 कप है। इसमें 2 दालचीनी के टुकड़े और 3 हरी इलायचियाँ और 5 से 6 साबुत हरी मिर्चें, डंडी उतार दिया लेकिन हमने, ये डालेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पे 1 से 2 मिनट फ्राई करके हम इसमें, जैसे ये क्रैकल होना शुरू होंगे, हम इसमें जो हमने टमाटर और लहसुन अदरक पीस के रखा था, हम उसकी पेस्ट डाल देंगे इसमें। ये देखिए, ये, और इसे हल्का सा हिला लेंगे और इसे ढककर 5 से 7 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। अब ये देखिए, मैं आपके सामने ही इसे ढक देती हूँ। ये हमने इसे ढककर मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दिया। ये देखें,
ये 7 से 8 मिनट बाद इसकी शक्ल कुछ इस तरह से होगी। जो हमने पानी डाला था वो एवेपोरेट हो जाएगा और जो हमारे लहसुन अदरक और टमाटर है उसका कच्चापन भी दूर हो जाएगा। अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे अपना फ्राई किया हुआ चिकन। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हमने जो दही में तमाम मसाले डाले थे वो। अब देखें ये हमने दही भी इसमें डाल दिया अपने सारे मसालों के साथ और अब हमने इसमें चिकन भी डाल दिया। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे ढक के 7 से 8 मिनट कुक कर लेंगे। हमने इसे मीडियम फ्लेम पे ढक के 7 से 8 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आ रही होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कीजिएगा और अपने कमेंट करके हमें अपनी राय से आगाह कीजिएगा। ये देखें ये हमने इसका ढक्कन उठा लिया। ये इस तरह से ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया, उसका ऑलमोस्ट पानी सारा ड्राई हो गया। अब इसमें हमारी जो रिमेनिंग चीज़ें हैं जिसमें है कसूरी मेथी और गरम मसाला, अदरक लंबा कटा हुआ, थोड़ा हम अंदर डालेंगे, थोड़ा हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे। ये हमने डाला थोड़ा सा कटा हुआ अदरक, 2 स्लाइस लेमन के, थोड़ी सी हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, हरा धनिया और कसूरी मेथी और पिसा हुआ गरम मसाला। अब हम इसे 1 लेमन इसके ऊपर स्क्वीज करके अब हम इसे दम पर छोड़ देंगे। इतनी देर हम दम पर रखेंगे कि जो हमारा ऑयल है वो ऊपर आ जाए और मसाला बिल्कुल खुश्क हो जाए। तकरीबन कोई 5 से 6 मिनट के लिए हम बिल्कुल इसे हल्की आंच पे दम पे छोड़ देंगे। ये इसकी फाइनल लुक है। इस तरह से हमने डिश आउट कर लिया। अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सारा चॉप्ड धनिया, हरी मिर्चें चॉप्ड और उसके बाद ये हम इसमें डालेंगे ऊपर से अदरक चॉप्ड और ये लेमन स्लाइसेस। ये देखें ये है हमारी कढ़ाई की फाइनल लुक। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर से शेयर कीजिए। टिल देन नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।